अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन के बैनर तले जिलाध्यक्ष बम शाह के अध्यक्षता में कस्बा स्थित वीके कोचिंग संस्थान के प्रांगण में आयोजित विशेष बैठक में जिले के सैकड़ों वैश्य नेताओं ने शिरकत किया और जिलाध्यक्ष बम शाह के दो अहम प्रस्ताव वैश्य विवाह रजिस्ट्रेशन कार्यालय के साथ पूरे जिले में वैश्य जागरूकता रथ यात्रा निकालने का सर्वसम्मति से निर्णय लिया, जिसके तहत तत्काल विवाह रजिस्ट्रेशन कार्यालय जिले में 20 अक्टूबर को ही 5 स्थान पर खोलने की घोषणा की गई है। जनरेशन में खास करके बहुत ज़्यादा हुआ है। जो पहले के भी हैं उनको भी अब धीरे धीरे दिमाग में ये सेटअप कहीं ना कहीं हुआ है कि हमको अपने समुदाय के लिए कुछ न कुछ करना चाहिए, ये संगठन होना चाहिए। तो बहुत सारा चेंजिंग आया है, बहुत सारा वैश्य महासम्मेलन के द्वारा वैश्य एकता का अखंडता के लेकर विशेष बैठक आयोजित की गई थी और इस बैठक का मुख्य उद्देश्य ये था कि हम सभी वैश्य एकजुट होकर जागरूक रहें। और आज दो बातों का आज का बैठक में निर्णय ली गई कि 20 अक्टूबर से हमारे ज़िले में 5 वैवाहिक कार्यक्रम के लिए विवाह निबंधन कार्यालय खोला जाएगा। 2 कार्यालय कस्बा में खोली जाएगी, 1 कार्यालय अजय मांझी जी गुलाबा के दरवाजे पर खोला जाएगा और 1 कार्यालय हमारे जिला के सचिव माननीय श्री अनिल चौधरी भैया जी जो रजनी चौक पर रहते हैं उनके प्रतिष्ठान में खोली जाएगी और 1 कार्यालय पश्चिमी क्षेत्र के वैश्य की सुविधा के लिए हम लोग महेंद्र गुप्ता जी के दरवाजे पर सरसी में खोलेंगे। और यह कार्यालय खोलने का मात्र ये उद्देश्य है, हमारा वैश्य जो दबे कुचले हैं पैसे के अभाव में अपने शिक्षित बेटियां का विवाह किसी अन्य जाति में कर देते हैं, जिस पर हम लोग आर्थिक सहयोग भी करेंगे और वर वधू का भी संबंध के लिए हम लोग प्रयासरत रहेंगे। और दूसरा निर्णय यह लिया गया कि 1 महीने के बाद कार्तिक पूर्णिमा के पावन अवसर पर हम लोग वैश्य जागरूकता रथ पूरे ज़िले के हर गांव में जाएगी, जहां वैश्य को जागरूक किया जाएगा। और यह राजनीतिक बात नहीं, हम वैश्य का अखंडता और शक्ति का प्रदर्शन के लिए हम लोग दिसंबर में हम लोग महारैली का कार्यक्रम आयोजित करेंगे। बड़ी बातों की चर्चा यहाँ की गई। हमारे अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन के जिला अध्यक्ष ने उसकी विस्तार पूर्वक चर्चा कर दी है, इसलिए उन बातों को दोहराना उचित नहीं समझता हूँ। लेकिन एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि वैश्य समाज को आज एकजुट होने की आवश्यकता है, क्योंकि यह कलयुग है और कलयुग के बारे में कहा गया है कि संघे शक्ति कलियुगी। तो जब तक संघ में शक्ति नहीं होगी तब तक लोग इसकी महत्ता को नहीं पहचानेंगे। और वैश्य समाज जो 52 उपजातियों में बटी हुई है, जिसके कारण लोग इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। प्रत्येक चुनाव के वक्त में वैश्य समाज की घोर उपेक्षा की जाती है, इसलिए हम लोग अपनी शक्ति का एहसास कराने के लिए अभी से कमर कस करके मैदान जंग में कूद पड़े।